हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉयड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो स्टेटस बार होता है, स्टेटस बार में आपका ये जो ब्लूटूथ है, अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको ये ब्लूटूथ बंद कर देना है। आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे भी एक्टिवेट है तो इसे साइलेंट मोड से हटा देना है अपने फ़ोन को, और अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको एयरप्लेन मोड को बंद कर देना है। ठीक है, ये कुछ मैंने आपको 2-3 ये सेटिंग्स बताई है, अगर ये सेटिंग्स अगर आपकी चालू रहेगी तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इन सेटिंग्स को आपको तभी यूज़ करना है जब आप इनका यूज़ करते हैं। ठीक है, अदरवाइज़ यूज़ नहीं करते तो इन्हें बंद ही रखना है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना एक बार सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे यहाँ ना फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का आपको इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। ठीक है, अब आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको ये अगला प्रोसेस करना ये है कि आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ कर लेना है। ठीक है, होता क्या है ना कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से भी हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो आपको अपने किसी भी ब्रश से हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना है क्या है, देखिए आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट कर देना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ बिल्कुल नहीं करना। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का है ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को है ना रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। ठीक है, दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा देखिए मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है ना आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।